हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको एलेक्स जूनियर सिरप के बारे में बताऊंगा। ये खांसी का सिरप है। जिन बच्चों को कंटिन्यू खांसी होता है और उनको सर्दी है, नाक से पानी बहता है, तो इस सिम्टम में आप अपने बच्चों को एलेक्स जूनियर सिरप दे सकते हैं। ये स्पेशली सर्दी, खांसी और बुखार में भी काम आता है। अगर आपके बच्चे को सूखा खांसी हो, कंटिन्यू खांसते हैं, तो इस सिम्टम में अपने बच्चों को एलेक्स जूनियर दे सकते हैं। इसका दाम भी ज़्यादा नहीं है। आपको आपको 114 रुपये MRP है और बहुत अच्छी कंपनी का सिरप है। एक बार आप अपने बच्चों को एलेक्स जूनियर सिरप दें, स्पेशली जब आपके बच्चों को खांसी हो। थैंक यू।